के ऊपर चाहे कोई अमीर हो चाहे कोई गरीब हो जो भी तेरा नाम जमेगा वो सब इस परमात्मा का नाम जप के पार चले जाएंगे इसलिए गुरु जी लास्ट की पंक्ति टेर नाम आप हो वैसे आप ही हो आपके जैसा कोई दुनिया में है ही ये सारी कण कण में सारी वनस्पति में हर जगह जगह में हर पुरुष में जय घट में परमात्मा बैठा हुआ है अगर बोलना होगा तो हम नहीं इसलिए तो कुछ कह रहे हैं आओ सारे पढ़े ऊर्जा सुन सकते हैं गुरुवाणी का पाठ सुन सकते हैं दुआ क्या है तो जे आज बहुत बढ़िया आज हमें जे जी गुरु जी की कृपा से जे बढ़िया एक माध्यम मिला है जे गुरु जी लाइव कर रहे हैं ये प्रोग्राम जे सारे बहुत बढ़िया अच्छा है कि आज जे, जे जो कुछ तो आज हो रहा है ना जे सोच पता किसकी थी संत रामानंद जी महाराज संत रामानंद जी महाराज चाहते थे कि हमारा भी कुछ मीडिया हो कि हमारे भी गुरुदाथ जी महाराज की अमृतवाणी की बात घर तक घर घर तक पहुंच सके दो हजार चार में जब पहली बार डी पंजाबी के ऊपर 20 जून को कार्यक्रम आया असाइनमेंट थे महाराज जी इतनी तो खुशी थी कि हम बठिंडा में थे गुरु स्वामी बाबा पिपल आदि महाराज जी की कर्म स्थली और गुरु स्वामी सरबंदा जी महाराज जी का जन्मस्थली। स्थली वहां पे गए हुए थे बाहर सेवा चल रही थी जब पता चला कि 4 बजे डीडी पंजाबी पे आज हमारा अमृत वाणी का पहला एपिसोड आएगा तो महाराज जी सारे सेवादारों को लेकर हम वहां पे जो कलोनी थी सुचा जी के घर में जितने भी अब चालीस पचास सेवादार गए हुए थे वहां पे टीवी लगाया उनके घर पे और इतना महाराज जी खुश हुए कि महाराज जी की आंखों में आंसू आ गए प्रोग्राम देखकर आज गुरु जी की वाणी पहली बार गुरु जी का प्रचार प्रसार जो हम चाहते थे कि हमारा भी कभी गुरु जी की वाणी टीवी पर आए वो आज आई है उनकी ही बदौलत आज गुरु जी की जितने भी विश्व स्तर पर सन्त सम्मेलन हो रहे हैं जो गुरुदास जी मारे के वाणी के साथ तो गुरु दास जी महाराज जोड़ रहे हैं उनका आशीर्वाद लेकर स्वामी रामानंद जी महाराज जी ने सन्त सम्मेलन करवाने शुरू किए गुरुदास जी मारे की वाणी को सुन के गुरुदास जी महाराज की विचारधारा को गांव-गांव में आएंगे हमारे समाज का कल्याण होगा और गुरुदास जी मारे की जो खुदोश भी है जो तो गुरुदास जी मारे की वाणी के माध्यम से जो उन्होंने संदेश जिज्ञासुओं को दिए वो जन जन न आज अगर संत जी महाराज जी को सारा संत समाज सारी दुनिया में गुरुदास जी महाराज को मारने वाली संगत जान करती है तो उनकी कुर्बानी हो सकता तत्पर है गुरुदास जी महाराज की वाणी को पूरे विश्व स्तर पर संत रामानंद जी महाराज जी की सोच को संतों के दिलों में जगाए रखा है और संगत ने भी उनकी सोच के ऊपर आज पहना दे रहे जब मैं इन चीजों को सोशल मीडिया को देखता हूं इन भाइयों को देखता हूं जे मीडिया के माध्यम से दूर-दूर तक पूरे विश्व स्तर पर तक गुरुदास जी की बात को प्रचार रहे उनके प्रवचनों को उनके सत्संग को घरों में बैठे हुए जो लोग हैं इनके साथ जुड़ रहे सोशल मीडिया के माध्यम से तो मैं संत रामानंद जी महाराज जी को जान करके बहुत सोचता हूँ कि महाराज जी अगर आज हमारे बीच में होते तो आज आपको तो कहीं इतना भागना ना पड़ता इतना जाना ना पड़ता आज आप एक जगह बैठ कर अपनी बात को दुनिया के कोने कोने में बचा दिया आज उनकी सोच ही हमारे बीच में काम कर रही है जे उनका ही सपना था कि हमारा चैनल होना चाहिए लेकिन यहाँ सभी जितने भी पल्ला टीवी है काशी टीवी है जंतर टीवी है लाइव ट्वेंटी पे जे टू पे जे अपने गुड्डू जी कर रहे हैं लाइव कर रहे हैं ये सारे जितने भी ये उससे भी बढ़िया उन्होंने मौका दे दिया पहले टीवी पे जाएंगे एपिसोड बनेंगे एग्रीमेंट बनेगा फिर जाके आएगा लेकिन महाराज जी ने तो ऐसा जो कुछ भी आज गुरु महाराज जी के आपके दर्शन करवा रहे संगत अपने अपने घरों में जो भी होगा वो तो देख रहे होंगे हमारे परिवार के गए है, हैं वहां बैठे हैं गुरु जी के चल में उनकी भी हाजी जहाँ हाजिर नहीं रहना है गैर हाजिर भी मत हो जाना कि जो घर पे है वो हाजिर हो जाए आप घर पे पहुंच जाए कि घर पे जे काम रह गया आप बच्चे घर पे छोड़ के आए हैं आप गैर हाजिर मत हो जाए इसलिए आओ महाराज जी के चरणों में जो गुरु जी ने जो अमृत पिलाया परमात्मा के नाम का सारी दुनिया को बाबू महाराजी राणू को पढ़ाया उनके शिक्षणों में चारों वर्गों के लोग आए थे नहीं ने कहा कि उधर बैठ जाओ तुम उधर बैठ जाओ तुम इस समाज से हो तुम उस समाज से हो तुम मेरे समाज से इधर बैठ चारे वर्गों के लोगों को बिठाकर कर इस धरती पे सबको एक जैसा ही उन्होंने सत्संग सुनाया एक जैसा ही अमृत पढ़ाया कोई ऊंच नहीं कोई नीच नहीं सब परमात्मा माँग के अकाल पुरखान अंतर्यामी के सबके गुरु ने कहा बेटे पे। बेटी ऊपर बाप है पावन को जहां मोह पटल सब जगत व्याप्यो भक्त नहीं सरपा गुरुजी ने कहा कोई ऊंच नहीं कोई नीच नहीं सब उस परमात्मा के बेटे भिटे बेटे हैं सबको परमात्मा के नाम जपने का अधिकार है इसलिए आओ गुरु प्रेमियों आज मुझे मौका मिला है जिस समय मिला है सदुप के बाद अपने गुरुजी के दर्शन करने का अपने गुरु महाराज जी की पवित्र वाणी सुनने का तेरा सरवरदा जी सतक पल्ला के महान बाबू जो की सदका ये सब कुछ मिला है ऐसे नहीं मिल गया ऐसे नहीं क्या मंदिर बन गया यहाँ क्या क्या हुआ कैसे कैसे मंदिर बना आज बना हुआ आनंद ले रहे हैं, आनंद आ रहा है यहां बैठकर हम अच्छा फील कर रहे हैं कि अपने घर की तरह है कि ये महसूस क्यों हो रहा है अच्छी फीलिंग क्यों आ रही है जो महापुरुषों की कर्बानी और सदका आनंद आ रहा जिन्होंने इस दरबार को बनाया जिन्होंने इसके लिए पन्ना एक एक रुपया समाज का छोड़कर यहाँ लगाया जितना भी जो भी महाराज जी गुरु रंजनदास जी महाराज जी बताते हैं कि एक एक रुपया भी महाराज जी गुरु स्वामी सरवनदास जी महाराज दरबार के लिए जोड़ा करते थे जो भी संगत देती थी महाराज जी कहते थे कि महाराज के, के दरबार के लिए लगाना महाराज के दरबार के लिए भेजना काशी भेजना बाहर काम सेवा चल है ये समाज का उस टाइम के देखो कि जिसने भी दिया वो सारा जहां लगा हुआ है ये तो बहुत से लोग बहुत से ऐसे, ऐसे मैंने देखा मैं नाम कहूंगा लोग हैं गुरु जी के नाम पे ठगिए होते हैं बहुत से कम होते हैं लोग जो समाज का पैसा समाज में लगाते हैं आज आपका पैसा जहाँ कुछ भी आज यहाँ कितनी संगत सहारनपुर से आई है पूरे भारत से आई है संगत सारी संगत की व्यवस्था करने के लिए पंजाब से महाराज जी ने तीन बसें करके कितना खर्चा है उसका यहाँ खड़ी है परसों की आई में अट्ठाईस को उनतीस को वापस जाएगी यहाँ से कितना खर्चा है उस बसों का आप खुद सोच के देखना है लंगर की कितनी व्यवस्था करनी पड़ती है हम तो एक प्रोग्राम अपने घर में कर ले कोई शादी ब्याह का कर ले कोई किसी बच्चे की खुशी का कर ले उसके इंतजाम करने के लिए कितने दिन लगते हैं बाद में हम कहते हैं बहुत पैसा लग गया बहुत टाइम लग गया यार बहुत खर्चा हो गया यहाँ तो रोज महाराजी हमारे कई बार कहते हैं कि इधर से संत देती है हम उधर लगा रहे हैं और गुरु महाराज देते जा रहे हैं हम तो जा रहे हैं तो